कोई पंचर है कि दो है? अच्छा, ट्यूबलैस का फायदा यही है, पता नहीं लगता चला चलू भी लेंदा, ट्यूब का खतरा नहीं होता। वो चलो बाद की गल है, बंदा ये है कि चला के लै जाता, बंदा खजल नहीं होता इस, बंदा चला तो लेंदा ना। बारिश का मौसम ना, बट्टे बुट्टे आ जाते पानी च। बड़ा ही काम खराब लगन डे है। ये लिया तू ये लो वो बज पैंदा ना अपने आप ही उधर पी 33 36 दो ही निकले। चेक कर लेना सीगा और एक बारी, हवा हुआ भर दो ना। 32 37 40, इसमें 40 ठीक रहता है। लो अभी ये भी काम हो गया आज। मैं दफ्तर से निकला, मैं कहा देखा हवा कम है इसकी। अगला भी चेक कर दो, अगला में भी देख लो कितना ज़रूरी है कितना नहीं। तो 30। चलो जी, बहुत बहुत थैंक यू, धन्यवाद आपका।